दिल है दिल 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 है ये मेरा। अब मैडम वो तो हमने तुम्हारी बात मान ली कि दिल है तुम्हारा, लेकिन ऐसे तुम इन्हें हिला क्यों रही हो? दिल को, जो ग्रेनेड को ऐसे हिला क्यों रही हो? ऐसे हिला रही मतलब ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई तुम्हारी गाड़ मार रहा है पीछे से, फिर तुम हिला रही हो। नहीं यार, हिलाने का क्या मतलब है? दिल है तो दिल है, और उसको दबा भी रही हो ऐसे। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। राजा जी I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the bank. Legacies.